अस्सलाम वालेकुम। आजकल जिधर देखें, जिसको देखें, हर किसी को खांसी, नज़ला, फ्लू वायरल हो रहा है। अगर आप ये रेसिपी रेमेडी यूज़ करेंगे ना, तो यकीन माने 1 से 2 दफ़ा के इस्तेमाल के बाद आपको इतना रिलीफ़ मिलेगा, इतना सुकून मिलेगा कि आप मुझे दुआएँ देंगे। और अगर आपके घर में ये वायरल नहीं आए हैं, तो भी आप ये रेसिपी बनाएँ, खुद पिएँ, अपने घर वालों को दें। यकीन माने इससे इम्यूनिटी सिस्टम इतना मज़बूत होगा, मुदाफ़ती निज़ाम मज़बूत होगा, तो अगर वायरल घर में आ भी जाएँ, तो बहुत जल्दी भाग जाएँगे। और इसके लिए जो है ना, अगर आप सब्ज़ियाँ, फल वग़ैरह जो लाते हैं ना, उनको बहुत अच्छी तरह वॉश कर लिया करें, क्योंकि सब्ज़ियों और फलों के साथ भी बहुत से जरासीम और बैक्टीरियाज़ आ जाते हैं। तो अगर आप सब्ज़ियों को, फलों को पानी में थोड़ा-सा सोडा डाल के वॉश करेंगे ना, तो धूल-मिट्टी तो बहुत अच्छी तरह साफ़ होगी ही, इसके साथ जो बैक्टीरिया और जरासीम होते हैं ना, वो भी बहुत अच्छी तरह वॉश हो जाएँगे। तो मैंने यहाँ पे सेब जो है ना, पहले साफ़ पानी से धोए थे और उसके बाद यहाँ पे मैं पानी में सोडा डाल के वॉश कर रही हूँ। पहले धोने के बावजूद सोडा डाल के जब मैंने इसको मल-मल के वॉश किया, तो आप देख सकते हैं पानी के अंदर आपको कितने ज़रात नज़र आ रहे हैं। तो इस तरह से जो है ना, सब्ज़ियाँ और फलों को बहुत अच्छी तरह धो लिया करें। और इसके बाद इसमें मैं सारी जो चीज़ें यूज़ कर रही हैं, वो सारी इम्यूनिटी बूस्ट करने में हेल्प करती हैं। और सेब जब भी इस्तेमाल करें, इसका छिलका मत उतारा करें। छिलके में बहुत ज़्यादा फ़ाइबर और विटामिन सी होता है। आप बोलेंगे कि ख़ुद तो छील रही हैं, दूसरों को नसीहत खुद मियाँ फ़सीहत, क्योंकि मैंने इसलिए इसको छीला है कि इसके छिलके ही मैंने इस रेसिपी में रेमेडी में यूज़ करने हैं। क्योंकि सेब के जो छिलके हैं ना, इनकी टी बना के आप पीते हैं ना, तो ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा देती है। इसमें विटामिन सी होता है, जो कि आपके मुदाफ़ती निज़ाम को मज़बूत बनाने में हेल्प करता है। तो 3 सेब के छिलके लिए हैं, साथ ही मैंने इसमें 3 जो हैं वो कप पानी के डाले हैं। और ये जो एप्पल पील टी है, ये आपका जो है ना, बॉडी को हाइड्रेट करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करती है, जो कि अच्छी सेहत के लिए बॉडी का हाइड्रेट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। इसमें मैं 2 दालचीनी के टुकड़े डाल रही हूँ, 2 सिनेमन स्टिक्स डाल रही हूँ। सिनेमन जो है ना, दालचीनी जो है, ये एंटी वायरल है, एंटी बैक्टीरियल है, एंटी फंगल है। इतने ज़्यादा इसमें फ़ायदे हैं। ये आपकी स्किन को हेल्दी करने में हेल्प करती है और जोड़ों के दर्द के लिए बेहतरीन काम करती है। साथ ही मैं यहाँ पे 3 लौंग ले रही हूँ, 3 क्लोव्स ले रही हूँ, 3 से 4 लौंग आप ले सकते हैं। लौंग जो है, ये भी बैक्टीरियाज़ को किल करने में हेल्प करती है, आपकी हड्डियों को मज़बूत करती है। और लौंग और दालचीनी दोनों में एंटी कैंसर क्वालिटीज़ पाई जाती हैं। तो यहाँ पे हमने चूल्हे पे रख दिया है और मैंने कवर सिर्फ़ इसलिए लगाया है ताकि जल्दी से उबाल आ जाए। और जैसे ही इसमें उबाल आ जाएगा, इसके बाद हम इसमें डालेंगे अदरक। मैंने आधा इंच का अदरक का टुकड़ा लिया है, उसको बहुत अच्छी तरह से आपने वॉश कर लेना है। अदरक को आप बहुत अच्छी तरह वॉश कर लें, तो आप इसको छिलके समेत डाल सकते हैं। और इसको मैंने कश कर लिया है, ग्रेट कर लिया है। अदरक जो है, वो कोल्ड और फ्लू से फ़ाइट करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करती है, कोल्ड और फ्लू को ठीक करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। इसके अलावा अदरक एक बेहतरीन इम्यूनिटी बूस्टर है, आपके मुदाफ़ती निज़ाम को मज़बूत बनाने में हेल्प करती है। और अदरक भी एक एंटी फंगल, अदरक में बहुत ज़्यादा एंटी फंगल प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं। तो अदरक भी इसमें मैंने कश करके डाल दिया। आप चाहें तो काट के भी डाल सकते हैं, लेकिन कश करके डालेंगे तो इसके जो भी इसके अंदर प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं, वो बहुत अच्छी तरह पानी में इन्फ्यूज़ हो जाएंगी। अब यहाँ पे मैंने 1 सेब ले लिया है। जो पहले से हमने 3 सेब छीले थे, उसमें से मैंने सिर्फ 1 सेब ले लिया है। उसको मैं यहाँ पे बहुत ही जो बारीक वाला कश करने वाला होता है, उससे कश करके मैंने पूरा सेब इसमें डाल दिया है। ये ऑप्शनल है, अगर आप सेब नहीं डालना चाहते तो आप स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन सेब डालने से इसका टेस्ट भी अच्छा हो जाएगा और इसके फ़ायदे भी और ज़्यादा बढ़ जाएंगे और बच्चे भी आराम से इसको पी लेंगे। तो इस चाय को हमने 7-8 मिनट के लिए पकाना है। और इस चाय के इतने ज़्यादा फ़ायदे हैं कि यकीन माने 1 से 2 दफ़ा के इस्तेमाल से आपको बहुत ही फ़ायदा होगा। अगर आपका सोर थ्रोट है, खांसी है, नज़ला है, आपको बहुत ही ज़्यादा रिलीफ़ मिलेगा। आपने गरम इसका इस्तेमाल करना है और आप इसको किसी केटल में, किसी थर्मस में डाल के रख लें और सारा दिन आप थोड़ा-थोड़ा गरम गरम इसको पीते रहें। चाहे तो आप सिप्स लेते रहें या दिन में 2 से 3 दफ़ा इसका इस्तेमाल कर लें। और अगर आपको वायरल खांसी, नज़ला वगैरह नहीं है, तो आप दिन में इसका 1 दफ़ा इस्तेमाल कर लें, ताकि आपका इम्यूनिटी सिस्टम मज़बूत रहे, आप वायरल से बचे रहें और अगर वायरल आ भी जाए तो बहुत जल्दी से चला जाए। तो ये आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि ये बहुत फ़ायदेमंद रेसिपी है। और अगर आप इसमें शहद डालेंगे तो इसके फ़ायदे और ज़्यादा बढ़ जाएंगे, क्योंकि शहद भी जो है वो भी एक बेहतरीन इम्यूनिटी बूस्टर है और कोल्ड और कफ़ और फ्लू को ठीक करने में हेल्प करता है। लेकिन अगर आप डायबिटिक्स हैं, आपको शुगर वगैरह है, तो फिर आप शहद जो है वो स्किप कर दीजिएगा। और शहद जो है, इसके थोड़ी सी हीट कम हो जाए तो फिर डाला करें, क्योंकि हम तेज़ गर्म चीज़ पे शहद डाल देते हैं तो उसकी क्वालिटीज़, प्रॉपर्टीज़ कम हो जाती हैं। ज़रूर ट्राई कीजिएगा, कमेंट्स में फ़ीडबैक दीजिएगा और मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।